में कहा गया है कि वो मम्मर खुवातें जो रोज़ाना ज़्यादा वक्त खड़े रह गुज़ारती हैं उनकी दिल की सेहत उन हम असरों से बेहतर रहती है जो ज्यादातर बैठ कर अकाहली पर मबनी ज़िंदगी गुजारती है अमरीका की कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी के महक़ीन की ये रिपोर्ट हाल ही में जनरल सर्कुलेशन में शाये हुई है जिसके मुताबिक वो खुवात जो अपनी रोजाना की मसरूफ़ियात में एक बैठी हुई पोजीशन के बजाय अक्सर खड़ी रहती हैं उनके बिल्ड प्रेशर में तीन माह बाद काफ़ी बेहतरी हो जाती है महक्कीन का कहना है अगरचे खवातन ने अपनी मजमू सख्त वर्जिश की सतह में इजाफा नहीं किया फिर भी उनके दिल की सेहत में बेहतरी आई इसकी वजह यह थी कि वो वक्फे वक्फे से थोड़े देर के लिए खड़ी होती रहे इस तहक़ीक के सरबरा और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सानडीगो के शोबा बरए पब्लिक हेल्थ और इंसानी तवील अलमरी के इल्म के प्रोफेसर शरी हकमैन ने एक न्यूज़ रिलीज में कहा कि हमारी तहकीक से यह पता चला कि कम बैठना फ़ायदा मंद है लेकिन बहुत ज़्यादा बैठने के दौरान मुख्तसर वक़्फ़ों से खड़े होना सेहतमंद ब्लड प्रेशर को बरकरार रखता है और मजमू सेहत को बेहतर बनाने में मददगार हो सकता है इस तहकीक के लिए महक्कीन ने 400 ऐसी मम्मर ख़वातिन को भर्ती किया जिनका वज़न ज़्यादा था उन खुवात को बना किसी तरतीब के तीन ग्रुपों में तकसीम किया गया उनकी औसत उम्र तकरीबन अड़सठ साल थी इनमें से एक ग्रुप को कहा गया कि वो अपने बैठने के वक्त को कम करें दूसरे से कहा गया कि वो बैठने की हालत से उठने की तादाद में इजाफा करें और तीसरे को हिदायत दी गई कि वो अपनी मामूल की रोटीन जारी रखें तीनों ग्रुपों को सेहतमंद बुढ़ापे के बारे में रहनुमाई भी फ़राहम की गई इनमें से एक ग्रुप ने रोज़ाना बैठने का वक्त अट्ठावन मिनट कम किया जबकि ज़्यादा खड़े होने वालों ने कंट्रोल ग्रुप के मुकाबले में रोज़ाना छब्बीस बार ज़्यादा बैठने की बजाय खड़े हुए तीन मां बाद जो नतीजा सामने आया इसके मुताबिक बैठने से खड़े होने वाले ग्रुप की सस्टुलुक और डायस्टुलक ब्लड प्रेशर में कमी वाकई हुई महक्कीम के मुताबिक ज्यादा देर खड़े रहने से ब्लड प्रेशर पर मुस्बत असर मुरतब होते हैं